ये हमारे पास एक पड़ा है, ये चेक कर लेते हैं। पीछे खड़ा होगा उसके बजे, ठीक है। तो ये देखिए, ये जी अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने ट्राई करने लगा, देख लें जी। अच्छा जी, अब हम गन के एडवांटेज की तरफ आते हैं। गन का एडवांटेज ये, मेरे मोहतरम दोस्तों, आज की वीडियो में जो बनाने का मकसद है ना, वो ये इजेक्टर गन की आपको क्वालिटीज़ भी बताना, इसकी क्वालिटीज़ भी बताना और इसके एडवांटेज भी बताना और इसके डिसएडवांटेजेस भी बताना, ठीक है जी। तो ये आपके सामने है एक सिंगल बैरल, एक दो वीडियो में आपको पहले दिखा भी चुका हूँ। ये गन है, ठीक है जी। बाज़ भाई कहते हैं जी इसका जो इजेक्टर वाली गन है ना, इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, ठीक है जी। और बाज़ भाई कहते हैं जी नहीं जी इजेक्टर वाली गन नहीं ठीक है। तो मैं आज आपको इसकी सारी क्वालिटीज़ बताता हूँ। अच्छा, एक चीज़ और है, इजेक्टर वाली गन अगर आपने कहीं से भी टेस्ट करनी है भी अच्छी है कि नहीं, अगर आप इजेक्टर वाली गन किसी से ले रहे हैं और आप टेस्ट करना चाह रहे हैं कि मैं चेक करूँ इसका इजेक्टर अच्छा है कि नहीं अच्छा है, ठीक है जी। कुछ चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ इजेक्टर को आपने कैसे चेक करना है, ठीक है जी। ये मेरे पास ना चले हुए कारतूस हैं, ठीक है। तो ये ले लें, इनसे आपने कभी भी गन को चेक नहीं करना, ठीक है जी। भी गन अच्छी है, चल रही है कि नहीं चल रही है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। सबसे पहले आप गन को ओपन करेंगे ना, कोई भी इजेक्टर वाली गन, ठीक है जी। तो ये देखिए, ये वाली जो चीज़ है ना, ये टिक करके बाहर आएगी, ले ये आ चुकी है, टिक भी इसने किया है, ठीक है जी। काफ़ी शोर आता है इसका टिक करने का, तो इसका मतलब है ये आपका इजेक्टर बिल्कुल ठीक है। अब अच्छा, मैं ये क्यों कह रहा हूँ ये वाले खाली आपने चेक क्यों नहीं करना, इसकी रीज़न है, जब ये वाले हमारे कारतूस चल जाते हैं ना तो इनमें खामी आ जाती है। ये देखिए, जैसे ये अब ओल्ड है, अब ये जैसे ये कारतूस चला हुआ है, ठीक है, लेकिन ये देखिए इधर से मुड़ा हुआ है, ठीक है जी, पीछे की तरफ झुका है। इजेक्टर वाले से चेक नहीं करेगी ना कोई भी गन, ये जो शेल है ना ये एक्सेप्ट करेगी खाली, ठीक है जी। तो इसका बेस्ट हल है, एक तो आप जो गन है ना वो कारतूस से फिल करके चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। मैं आपको करवा देता हूँ। तो एक हम कारतूस ले लेते हैं वैसे। अब देखें, ये हमारे पास हैं 3 कारतूस, हम तीनों को भी चेक कर सकते हैं, हम एक को भी चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ये 3 कारतूस, मैं एक कारतूस डाल के ना आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है जी। अच्छा, चेक करने का जो तरीका है ना वो मैं आपको बताता हूँ। आपने करना क्या है, आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना, ट्रिगर को आपने नहीं छेड़ना, ठीक है जी। ये जो फायर पिन है ना हमारी थोड़ी सी आगे आई होती है, ठीक है जी। तो कोई भी कारतूस डलाएंगे ना उससे इससे हिट होगा इसका प्रीमियर, तो चलने का खतरा है। तो कारतूस डाल के ना ये अपने ट्रिगर पीछे खींच देना। तो अभी मैं कमरे में हूँ तो बड़ी एहतियात से ये काम मुझे करना पड़ेगा। ये जो गन है ना ये बंद होते वक्त भी ज़ोर लेती है थोड़ा सा, ये आपको भी पता होगा, ठीक है। तो इसे मैं बंद करता हूँ, ये जी बंद हो चुकी है। हमारी गन इस टाइम फुल ट्रिगर पर है, ठीक है जी। लेकिन फिर भी मैंने आपके लिए एक तजर्बे के लिए किया, आपने घर में और किसी भी जगह ऐसा तजर्बा बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है जी। तो अभी हम इसको ट्रिगर को पीछे खींचते हैं, ये जो इसका खोलने वाला है, तो अभी देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। इसका ट्रिगर चलता है कि नहीं, सॉरी इसका इजेक्टर इसका चलता है कि नहीं। ये जी इजेक्टर आपका बिल्कुल ठीक है, देखिए कारतूस इसने बाहर निकाल दिया, तो बड़े अच्छे तरीके से निकाला, इतना प्रेशर नहीं लगा। कई बार ऐसा होता है कारतूस, ये कारतूस फिल है, ठीक है। ये जो फेंकते हैं ये कारतूस का शेल खोखा फेंकते हैं भाई, ये नहीं फेंकते, ठीक है जी। मैंने ये वाले जो शेल है ना इधर इसके एल्फी लगा के ना थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग किया हुआ, ताकि ये गन निकाल के फेंके तो ये डैमेज ना हो, ठीक है। क्योंकि डैमेज हम इसमें चला नहीं सकते, वो फंस जाएगा, आपकी नाली बंद हो जाएगी, ठीक है जी। तो ये जी डालते हैं खाली शेल, तो इसका आपको सारा पता चलता है, इसका खतरा नहीं है हमें, ठीक है। ट्रिगर को ओपन कर लेते हैं। ये देखें जी, ये वाला जो ना ये भी मैंने बनाया हुआ था एल्फी से, लेकिन गन के ज़ोर की वजह से ये ख़राब हो चुका, ठीक है। तो ऐसे तजर्बे नहीं करने चाहिए, ओल्ड चीज़ नहीं डालनी चाहिए, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ एक और डाल के ना आपको दिखा सकूँ। तो ये हमारे पास एक पड़ा है, ये चेक कर लेते हैं। ये जी बंद हो चुका है, तो इसकी मेरे ख्याल से ग्रिप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। ये चीज़ आप खोलें ना तो अपना फेस इससे पीछे रखें, ठीक है। जब गन चला रहे हैं ना, चला के आपने खोलना तो एक साइड पे थोड़ा सा खोलना, उसकी रीज़न है ये सीधा मुंह पे बजेगा आपके, जब कोई पीछे खड़ा होगा उसके बजेगा, ठीक है। तो ये देखिए, ये जी अल्हम्दुलिल्लाह कितना ज़बरदस्त तरीके से इसने प्रेशर लगाया पीछे की तरफ, और हमारा जो कारतूस है वो बाहर आ चुका है। तो मैं एक बार खुद चेक करवा देता हूँ इसी राउंड से। उम्मीद है कैमरे में आ रहा होगा, तो इसे खोलता हूँ।
है, जिसके मेन लेवल पे आ चुका है। तो अभी कोई चीज़ रख लेते हैं पीछे ताकि कारतूस हमारा दूर ना जाए। ठीक है जी, हमने चीज़ रख ली है। तो ये आपके सामने ट्राई करने लगा, देख लें जी कितना ज़बरदस्त इसने कारतूस बाहर फेंका है इस गन ने, तो आपके सामने। तो अब इसके आ जाते हैं एडवांटेज की तरफ। अच्छा जी, अब हम गन के एडवांटेज की तरफ आते हैं। गन का एडवांटेज ये, जब आप फायर करते हैं ना डिफेंस के लिए किसी भी वजह से हंटिंग पे, ठीक है जी, तो ये कारतूस आपका ऑटोमेटिकली बाहर फेंक रहे होते हैं। लेकिन इसमें एक डिसएडवांटेज सबसे बड़ा जिस गन में है ना, वो ये है, एक तो ये आपको ज़ोर लगा के इसकी जो नाली है ना ये बंद करनी पड़ती है। ठीक है जी, ये ज़ोर लेता है, इजेक्टर स्प्रिंग से होता है और ये इतना नाजुक नहीं होता, आपको थोड़ा सा ज़ोर लगाना पड़ता है, फिर ये अंदर की तरफ से प्रेस होता है। ये देखिए मैं अभी हाथ लगाऊंगा ना तो हाथ से कभी भी नहीं होगा ये। ठीक है, जितना मर्जी ज़ोर लगा लें ये नहीं होगा, तो इसको काफ़ी ज़्यादा प्रेस करना पड़ता है। और दूसरी बात ये भी एक निकाल लें जी, आपने ज़ोर लगा के कारतूस अंदर डाल दिया। अब बात निकाल लें कि आपने ज़ोर लगा के ना कारतूस इसके अंदर डाल दिया, आपकी प्रैक्टिस होगी, आपकी ट्रेनिंग होगी। लेकिन सबसे बड़ी जो मसला है ना वो ये है कि जब आप कारतूस डालते हैं ना इसके अंदर, तो कई बार इजेक्टर वाली गन का क्या होता है, वो चल तो जाता है, वो बाहर नहीं निकलता। यानी कोई दूसरा तीसरा आपको जो राउंड फायर करना है ना, शेल आपने फायर करना है, उसके लिए फिर गन ये फ्री नहीं है। अगर आप डिफेंस कर रहे हैं तो आप मार खा जाएंगे इससे। ठीक है जी, तो इस वजह से इजेक्टर को गाहे बगाहे तेल भी लगाते रहना चाहिए, और खाली जो मैंने राउंड चलाया ना ये वाले जो डैमेज हैं वो ना चलाएं, इसकी वजह से ये इजेक्टर आपका ख़राब हो जाता है। ठीक है जी, तो ये गन का डिसएडवांटेज है। जबकि जो नॉन इजेक्टर गन है ना उसका सबसे बड़ा फ़ायदा उसके अंदर इजेक्टर नहीं होता। ठीक है, जो अपने आपको अपने हाथ से निकालना पड़ता है, आप ज़बरदस्ती से अपने हाथ से निकाल के फेंक देते हैं जल्दी से, और वो आपकी गन सेफ रहती है। इजेक्टर का स्प्रिंग का रोल ही नहीं ना, वो अड़ती है और वो चलती रहती है। ठीक है जी, लेकिन इजेक्टर गन का फ़ायदा भी और नुकसान भी मैंने आपको बता दिए। जी, मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो आपसे रिक्वेस्ट है भी मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी करें। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट किसी वीडियो में। अपने भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।